नमस्कार दोस्तों। अगर किसी के घुटने में कट कट की आवाज़ आ रही है तो सबके घर में एक टॉवेल तो हो गई, उसको ऐसे रोल बना लेंगे। उसके बाद अपने घुटने के नीचे इसको ऐसे रखेंगे और यहाँ पे ऐसे हाथ लगा के इसको प्रेस करेंगे और 10 सेकंड तक होल्ड करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। कोई भी ज़बरदस्ती नहीं करेंगे कि हमको कष्ट ना हो। और यही सेम दूसरे पैर से करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। इसको करने से आपको, अगर आपके घुटने में कट कट की आवाज़ आती है, उसमें आपको बहुत ही लाभ मिलेगा। धन्यवाद।